गाइस बघा चावल पुचका, ये अंडा भुर्जी दोस्तों, ये अपना ज़बरदस्त भाई है, हमारा दोस्त है। ये है पापड़, ये है दही, बढ़िया सा खाने के लिए बैठेगा दोस्तों। काश्मीर कैटरिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की गाड़ी है अपनी, ठीक है। मिलेंगे दोस्तों, यार बहुत मेहनत लगी दोस्तों इसको बनाने के लिए। इसको बोलते हैं अंडा भुर्जी, इसको बोलते हैं बघारा चावल, इसको बोलते हैं रिकेबी, इसको बोलते हैं थाली, इसको बोलते हैं पापड़, इसको बोलते हैं दही, इसको भी खामोश धना